ऑयल खरीदते वक़्त हमने सिर्फ़ 2 बातों का ख़्याल रखना है। नंबर 1 एक तो इसका स्मोक पॉइंट ज़्यादा होना चाहिए। स्मोक पॉइंट ज़्यादा से मुराद ये है कि 350 से लेके 430 फ़ारेनहाइट तक होना चाहिए और ये ऑयल की जो लेबल्स होती हैं बॉटल के उसके ऊपर मेंशन होता है कि इसका स्मोक पॉइंट कितना है। और स्मोक पॉइंट आसान लफ्ज़ों में बात करें तो वो टेम्परेचर है जब आप ऑयल को गर्म करते हैं तो ऑयल के अंदर जो है इंटरनल कंपोज़िशन चेंज होना शुरू हो जाती है। जिस ऑयल की कंपोज़िशन जितनी जल्दी बदलेगी वो उतनी जल्दी बैड ऑयल में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा। तो वो ऑयल जिसका स्मोक पॉइंट ज़्यादा होगा वो उतनी ही देर से अपनी कंपोज़िशन को चेंज करेगा। जहाँ पे बेस्ट 5 ऑयल्स की बात करूँ तो दीज़ आर द 5 बेस्ट ऑयल, आप इनमें से कोई भी चूज़ कर सकते हैं अपनी डेली कुकिंग के लिए। और बट बेस्ट अगर बात करें तो डेफिनेटली इस एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल, बिकॉज़ इसके अंदर एक तो फैट्स हेल्दी हैं और हेल्दी फैट्स से मुराद मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स।